अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम ज़ुबैर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एंटरटेनमेंट टेक्नोलॉजी और मुसव्वर मोबाइल। सेट है J6 प्लस। इसके दो मसले। पहला जो हम इसको कैसे ओपन करेंगे, इसका इशू है चार्जिंग का। ये चार्ज नहीं कर रहा। इसकी जैक का मसला, ये चेंज करेंगे। तो सबसे पहली बात, हम इसको ओपन कैसे करेंगे कि ये बिल्कुल भी बंद सेट है। इसको कैसे ओपन करेंगे ये हमें पता चलेगा। तो इसको अब करते हैं हम क्या, सबसे पहले इसको सेपरेटर पे रखें गर्म करने के लिए, क्योंकि ये हीट अप होता है यूनिट के नीचे जो मैजिक होती है। वो जब हीट अप होती है तो गर्म हो जाती है तो पिघल जाती है। इसके ज़रिए हम आसानी से यूनिट को ले सकते हैं। ये हमने यूनिट स्प्रेडर पे रख दिया है। इसको ओपन करते हैं। उसके बाद जो इसका इशू है वो देखते हैं इसको। अब इसको हम ओपन करते हैं। एक पेपर की मदद से आप ओपन कर सकते हैं इसको आराम से, ऐसा से, प्यार से। बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल लाभ। ये चेक करें जी, बिल्कुल ओपन हो गया है। तो सबसे पहले ना हमने इसको ये वाली स्ट्रिप निकालनी है। उसके बाद यूनिट की प्लेयर से पानी निकालनी है स्ट्रिप इसकी। ये बिल्कुल हो गया अलहदा। आप इसको चेक भी कर सकते हैं हम कि ये रिज़ल्ट इसका ओके या कि डैमेज तो नहीं हो गया। रिज़ल्ट बिल्कुल इसका ओके है, तो चेक कर सकते हैं आप। बिल्कुल ओके है। अब हम इसके नट बोल्ट सारे ओपन करेंगे। नल बोल्ट्स, नट बोल्ट्स इसके सारे जो है हमने निकाल लिए। उसके बाद इसकी SN की जैकटें भी आपने निकालनी है। सब जना इसको यहाँ से एक नट रह गया इसका। ये इसका बोर्ड है जनाब। ये दोनों नट आपने उतार देने हैं। उसके बाद निकल आएगा ये सामने सर्किट आपके, ये इसका। अब जो इसका इशू है चार्जिंग का, इसकी इस जैक का, तो देखें आप इस जैक को गौर से देखें और इसको चेंज करेंगे, क्योंकि ये काम तो कर रहा है लेकिन ज़्यादा काम नहीं कर रहा, हल्का काम कर रहा है। अब हम इसको चेंज करेंगे। सबसे पहले इसको उतारना होगा हमने।
कैसे उतारेंगे, ये हीट गन से उतारेंगे हम। और एहतियात से साइड में मैक वगैरह इसका होता है ना, तो बड़ा मसला हो जाएगा। ये बिल्कुल क्लियर उतर गया। पेट्रोल सो ये देखें जनाब, पॉइंट इसके क्लियरली आपको दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ से भी क्लियर दिखाई दे रहे हैं आपको, पॉइंट बिल्कुल क्लियर है। सो इसको हम क्या करेंगे, पेट्रोल से या ब्रश से इसको क्लीन करेंगे। सो अब हमने दोबारा सीधे लगाना है। इसके पॉइंट क्लियर हैं। सो इसको कावे से भी लगा सकते हैं हम, और हीट गन से भी लगा सकते हैं। हीट गन से बिल्कुल आसान है, कावे से भी आसान है। हम कावे से लगाएंगे, आपको दिखाएंगे। ये न्यू जैक है। तो सबसे पहले हमने इसको सोल्ड कर देना है। अच्छा जी, ये हमने सेट कर लिया इसको। सो हम इसको हीट गन से ही लगा रहे हैं। सो नीचे इसके मैंने ये पतरी रखी है, ये इसलिए रखी है ताकि किसी भी दूसरी चीज़ को नुकसान ना पहुंचे। नीचे से हीट देंगे इसको। इसको हम पहले सोल्ड कर लेंगे कागज से। देखें बिल्कुल ही क्लियर पॉइंट है। अब हम इस जग लगा रहे हैं। ये देखें जी, बिल्कुल क्लियर हो गया। अब हमारा जो जैक है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब हम थोड़ा सा इसको सोल्ड करेंगे। थोड़ा सा बिरोजा या पेस्ट का, या पेस्ट ये देखें जी, बिल्कुल क्लियर है पॉइंट, बिल्कुल क्लियर। और इसको चेक करते हैं।
अस्सलाम। मेमोरी कार्ड से ये देखें जी, सबसे पहले हम इसका यूनिट लगाएंगे, हम इसको चेक करेंगे। ये देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो चार्ज बिल्कुल ओके कर रहा है। ये देखें जी, बिल्कुल क्लियर है। दोबारा इसी को वैसे ही फिट करेंगे जैसे हमने खोला था। तो हमारी वीडियो देखने को शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।